एक छोटी सी दुबली पतली बिल्ली थी जिसका नाम सिम्बी था। उसका भूरे रंग का फर था और बड़ी बड़ी मासूम आंखें। हर सुबह वो अपनी झोपड़ी से निकलकर मार्केट में काम ढूंढने जाती, लेकिन कोई भी उसे काम नहीं देता। थकी हारी सिम्बी उदास होकर एक पेड़ के नीचे बैठ जाती। उसी वक्त एक बड़ी गाड़ी से एक मोटा सा हंसमुख डॉगी उतरा। वो एक अमीर बिजनेस डॉगी था। उसने सिम्बी को देखा और उसकी हालत पर तरस खाया। राजा डॉगी बोला, तुम मेरे साथ चलो, मैं अपनी दुकान पर तुम्हें काम दूंगा। मेहनत से आगे बढ़ना तुम्हारे हाथ में है। सिम्बी ने पूरे दिल से काम किया और कुछ ही समय में वो भी अपने पैरों पर खड़ी हो गई। आज वो अपनी खुद की छोटी सी दुकान चला रही है